क्योंकि ये मौका होगा लअल्लहुम यरजिऊन कि शायद ये बदल जाए, शायद ये लौट आए अल्लाह ताला की तरफ। लेकिन ये छोटा अजाब भी ऐसा छोटा अजाब नहीं होगा, ये ऐसा होगा कि फिर लग पता जाएगा। ये अहले पाकिस्तान और पाकिस्तान की हुकूमतों के लिए है, लेकिन जिनको अल्लाह ताला ने एक दफा प्रैक्टिकल करवा दिया था, चाहे वो अहले फलस्तीन हो चाहे वो अहले हरम हो, उनको अल्लाह ताला ने एक एक दफा हाथ से प्रैक्टिस करवा दी, हुकूमतें कायम करवा के दे दी। उनके लिए तो बाकायदा ऐलान जंग हो चुका है, उनके लिए तो वैसा अजाब आ रहा है कि शायद वो लौट के भी ना आ सकें।